By discovering nature, you discover yourself. The environment plays a huge role in the existence of life on earth. पेड़ पौधे वो आधार हैं जिससे हमें ज़िंदगी जीने में मदद मिलती है। नेचर की ये खूबसूरती पेड़ पौधे जीव जंतु से मिलकर बनी है, बट हम लोग पेड़ पौधे को इग्नोर कर देते हैं। पेड़ पौधे को बचा कर रखने से ही मानव जिंदगी बची रह सकती है। आप सब जैसा कि जानते हैं, पेड़ पौधे हमारी ज़िंदगी जीवन के लिए कितने ज़रूरी हैं।